हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो को स्वागत है। मैं दीप अग्रवाल। दोस्तों आज को वीडियो बताने वाला हूँ किसी भी स्मार्टफोन की साउंड को बूस्ट अप कैसे करें, यानी कि आपके स्मार्टफोन की जो साउंड है एज ए कम्पेयर टू फर्स्ट अटैम्प्ट काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। तो ऐसे हम अपने साउंड को कैसे बढ़ा है गाइस, ये चीज़ आज को वीडियो बताने वाला है। एंड ये प्रॉब्लम 2 ऑब्जेक्शन के थ्रू आता है। एंड फर्स्ट ऑब्जेक्शन यहाँ पर लगाऊंगी, आपके स्मार्टफोन का जो स्पीकर है उसमें वाटर एंड डस्ट का इंटर कर जाना है। एंड दूसरा ऑब्जेक्शन ये है कि आपके स्मार्टफोन की जो सेटिंग है उसने आपने डिसेबल कर दी, जिसके कारण ये दोनों प्रॉब्लम को झेलना पड़ता है, यानी कि ये प्रॉब्लम को झेलना पड़ता है। तो चलो भाई, इन प्रॉब्लम का आज मैं सोल्यूशन देने वाला, इसके लिए आपको डॉट वरी। तो सो भाई, आज के वीडियो यहाँ पर मैं स्टार्ट करता हूँ। सब्सक्राइब कीजिए दीपक अग्रवाल को एंड बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो गाइस, फर्स्ट टाइम में आपको करना क्या पड़ेगा, आप अपने स्मार्टफोन के स्पीकर को क्लीन करेंगे। एंड स्मार्टफोन के स्पीकर को क्लीन करने के लिए सिंपली अपने फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे। एंड फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद सबसे पहले आपको एडिशनल सेटिंग को टैप करके यहाँ पर आप देख सकते हैं एडिशनल सेटिंग, यहाँ पर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। इनेबल होने के बाद नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर स्पीकर, इसे आपको टैप कर देना है। जस्ट टैप करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं क्लियर स्पीकर, यहाँ पर इसे इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं गो इट, यहाँ पर टैप कर देना है। जस्ट यहाँ पर कुछ फ्रीक्वेंसी रिलीज करिए। फ्रीक्वेंसी रिलीज करने के बाद आपके स्पीकर क्लीन हो जाएंगे। एंड ये क्लियर स्पीकर आपके स्मार्टफोन की सेटिंग में नहीं है, तो सिंपली आपको बैक आना है। जस्ट बैक आने के बाद एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है, जिसकी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद सारे परमिशन अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद सिंपली इस तरह से टैप करके ओपन कर देना है। एंड ऐड आएंगे, इसे आपको स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद यहाँ पर दोस्तों स्टार्ट क्लीनिंग, तो सिंपली यहाँ पर आपको टैप कर देना है। टैप करते ही यहाँ पर कुछ फ्रीक्वेंसी रिलीज करेगी, जिसके थ्रू आपके स्मार्टफोन के सारे स्पीकर क्लीन हो जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर दोस्तों मोड 1 मोड 2, तो क्या यहाँ पर मोड 1 मोड 2 को चेंज करके आप अपने स्मार्टफोन के स्पीकर को क्लीन कर सकते हैं। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं माइक्रोफोन, हेडफोन, ये सारे कुछ को आप क्लीन कर सकते हैं। साथ ही साथ मैनुअल पर भी रखकर आप अपने स्मार्टफोन के स्पीकर को क्लीन कर सकते हैं। एंड इसके बाद आप अपने स्मार्टफोन के स्पीकर को यहाँ पर चेकआउट करना है। चेकआउट करने के बाद अच्छा रिस्पांस आता है तो सिंपली आपको आगे प्रोसेस नहीं करना है। एंड अच्छा रिस्पांस नहीं आता है तो सिंपली आगे प्रोसेस करना है। तो आगे के प्रोसेस करने के लिए सिंपली आपके फिर से फ़ोन की सेटिंग में जाना है। यहाँ पर फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर मिल जाएंगे, यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग, तो सिंपली आपको एडिशनल सेटिंग पे यहाँ पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक्सेसिबिलिटी, यहाँ पर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद ऊपर आप देख सकते हैं हियरिंग, तो सिंपली हियरिंग पर आपको टैप कर देना है। एंड यहाँ पर देख सकते हैं ऑडियो बैलेंस, तो ऑडियो बैलेंस को आपको बैलेंस कर देना है। बैलेंस करने के लिए सिंपली यहाँ पर देख सकते हैं इस ब्लू लाइन को, सिंपली यहाँ पर इस लाइन वाले में एक छोटा सा ब्लैक लाइन दिखा होगा, तो फाइनली यहाँ पर आपको मीट में कर देना है। मीट करने के बाद ऊपर आपको इनेबल करके रखना है। तो सो गाइस, सिंपली जिस तरह से आप यहाँ पर ये इंटरफेस देख रहे हो, तो सिंपली यहाँ पर आप अपने स्मार्टफोन में सिंपली इसी तरह से आपको इंटरफेस दिखाना है, यानी कि इंटरफेस लगाना है। यहाँ पर देखते हो ऑडियो बैलेंस, सिंपली इसी तरह से आपको करना है। करते ही आपके स्मार्टफोन की जो भी स्पीकर है सिंपली अच्छे हो जाएंगे, यानी कि उसके आप ऑडियो बैलेंस है सिंपली अच्छे हो जाएंगे। जो उसके साउंड है अच्छी तरह से आपको हियरिंग कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो सुबह इस तरह से आप अपने स्मार्टफोन के स्पीकर को साउंड को बूस्ट अप कर सकते हैं। एंड ये वीडियो थोड़ी सी भी आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो नीचे कमेंट करके बता देना। एंड चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक करना, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहे। एंड गाइस, वीडियो को लाइक शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंडों के साथ। सो गाइस, आज के लिए भी इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।